याकुतपुरा असेंबली हल्के के बल्दी डिवीजन रैन बाजार इलाके में रैन बाजार चमन के पास बल्कि रैन बाजार चमन के अंदर कम्युनिटी हॉल की बिल्डिंग में इनरोलमेंट आधार कार्ड सेंटर कायम किया गया और अभी इसका इफ्तिताह हुआ। नकीब मिलत बैरिस्टर असुद्दीन इसाफ सदर मजलिस पार्लियामेंट की हिदायत पर इसकी नुमाइंदगी की गई थी और इसको हुकूमत की तरफ से मंजूरी हासिल है। यहाँ पर हर किस्म के आधार कार्ड तैयार किए जाते हैं। हर किस्म से मुराद नया इनरोलमेंट भी है, उसमें नामों की तब्दीली, तरमीम, एड्रेस के चेंजेस, ये तमाम चीज़ों का यहाँ पे इनरोल होता है और सिर्फ जो गवर्नमेंट के रेट मुकर्रर है उसी रेट के मुताबिक होता। मैं हमारे इसके निगरानकार नदीम साहब की जिम्मेदारी उनको मुबारकबाद देता हूँ। तवक्को करता हूँ कि बेहतरीन अंदाज से चलाएंगे जिससे आवाम को फ़ायदा होगा, आवाम आपके इस काम से इस्तेफादा करेंगे। और इस मौके पर एरिया कॉर्पोरेटर वासै साहब और जनाब संतोष नगर कॉर्पोरेटर मुजफ्फर साहब, नुमाइंदा कॉर्पोरेटर कुर्मागुड़ा शफात साहब और हमारे इब्तदाई मजलिस के सदर मुतवल्ली और यहाँ के रूह रवा मोइन साहब, ये सब यहाँ पर मौजूद हैं। मुझे उम्मीद है कि आवाम को इससे काफ़ी फ़ायदा होगा।